वेलकम टू सरकारी नौकरी तक। आप सभी मित्रों का सरकारी नौकरी तक चैनल पे स्वागत है। आज हम यूपीपीसीएल उत्तर प्रदेश पावर कारपोरेशन लिमिटेड एडमिट कार्ड फॉर स्किल टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक हम दे दे रहे हैं। यहाँ पे लिखा है स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड थर्ड, असिस्टेंट रिव्यूइंग ऑफिसर्स एंड ऑफिस असिस्टेंट ग्रेड थर्ड अकाउंटेंट इज शेड्यूल्ड फॉर 8 जनवरी 2019 से 12 जनवरी, जी हाँ, 8 जनवरी 2019 से 12 जनवरी 2019 के बीच लखनऊ में आप सभी लोगों के स्किल टेस्ट हैं जी। यहाँ पे लिखा है, साफ साफ देख सकते हैं, 8 जनवरी से 12 जनवरी तक। इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को ये सबसे पहले खबर दी जा रही है। आप सभी मित्रों को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। थैंक यू।